एक छोटे से गांव में दो प्यारे पप्पी रहते थे, मोती और ब्राउनी। भूरे रंग का समझदार और थोड़ा डरपोक पप्पी। दोनों हर दिन साथ खेलते, उछलते, तालाब के पास जाते और तितलियां पकड़ते। एक दिन गांव की छोटी गुड़िया खो गई। सारे बच्चे उदास थे। मोती को उसकी गंध आ गई और ब्राउनी ने फौरन उसका पीछा किया। दोनों झाड़ियों में घुसे, मिट्टी में लोटे और आखिरकार गुड़िया ढूंढ निकाली। सारे बच्चे खुश हो गए और दोनों पप्पियों को ढेर सारा प्यार मिला।